हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं गुड लक लर्निंग। और मेरा चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरा चैनल का नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टीवी ऑन करके देख लेते हैं इसका क्या प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड, टीवी ऑन किया मैंने, आप देख सकते हैं टीवी का प्रॉब्लम है। टीवी से ऑडियो साउंड नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं साउंड प्रॉब्लम है। फिलिप्स कंपनी का टीवी है। तो आप देख सकते हैं रिमोट से वॉल्यूम बढ़ाया, लेकिन फिर भी साउंड नहीं हो रहा है। तो चलिए देख लेते हैं कहाँ से प्रॉब्लम हुआ है। टीवी में ऐसा प्रॉब्लम होता है ज़्यादातर दो कारण से। एक, स्पीकर ख़राब होने से। दो, साउंड आईसी ख़राब होने से। तो आप देख सकते हैं ये है साउंड आईसी है। ये साउंड आईसी ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम होता है, और स्पीकर ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो फ्रेंड, टीवी में साउंड का ऐसा प्रॉब्लम होने से सबसे पहले चेक करना ज़रूरत है स्पीकर, क्योंकि स्पीकर ख़राब होने से ज़्यादातर ऐसा प्रॉब्लम होता है। उसके बाद स्पीकर ठीक है तो साउंड आईसी चेंज करके देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले स्पीकर चेक करना चाहिए। तो चलिए स्पीकर चेक कर लेते हैं। उसको चेक करने के लिए सर्किट से इसका कनेक्शन ओपन करना है। तो सर्किट से कनेक्शन ओपन करके ही चेक करना है, नहीं तो ठीक से चेक कर नहीं पाएंगे। इसलिए तो स्पीकर चेक करने के लिए हमें मीटर का ही रेंज पर रखिए। तो आप देख सकते हैं स्पीकर ठीक है तो मीटर से आवाज़ आएगा और इसका वैल्यू दिखाएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरफ से स्पीकर का दोनों पॉइंट पर टच कीजिए मीटर का दोनों पोर्ट से। तो आप देख सकते हैं कोई भी इसका वैल्यू नहीं दिखा रहा है, और आवाज़ भी मीटर से नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं दोनों पॉइंट से टच करने से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, और मीटर से भी इसका वैल्यू भी नहीं दिखा रहा है। तो समझना चाहिए स्पीकर ख़राब हो चुकी है, बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। स्पीकर ख़राब हो गया है, इसलिए मीटर से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड, मीटर से चेक करने से हमें पता चला यही स्पीकर ख़राब हो चुकी है। तो हमें इसे चेंज करना है सबसे पहले।
तो आप देख सकते हैं मीटर से कोई शो नहीं कर रहा है इसका वैल्यू। इसका मतलब स्पीकर ख़राब है। और अच्छे स्पीकर से टच करने से आवाज़ आएगा और वैल्यू दिखाएगा। मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये अच्छा स्पीकर है। तो आप देख सकते हैं मीटर से टच करने से इस तरफ से शो कर रहा है। आप देख सकते हैं यह अच्छा स्पीकर होने से शो कर रहा है, आवाज़ भी आ रहा है। आप देख सकते हैं क्योंकि स्पीकर ठीक है, अच्छा है, इसलिए आवाज़ आ रहा है और इसका वैल्यू भी दिखा रहा है मीटर से। इससे पता चला है अच्छा और कौन सा ख़राब है। तो हमें चेंज करना है। चलिए तो फिर इसका कनेक्शन जिस तरफ थी वैसे ही करे। इसका प्लस और माइनस जैसे थी वैसे ही कनेक्शन करे। रेड वाला इसका प्लस है और ब्लैक वायर इसका माइनस है स्पीकर का कनेक्शन। तो ऐसे ही आप कनेक्शन करना है ठीक से। और जिस तरफ थी स्पीकर इसे इसको टाइट कीजिए स्क्रू से। जैसे थी वैसे में टाइट करना है स्क्रू से ऐसे। आप स्पीकर का कनेक्शन जैक लगाए इस तरफ से। तो फ्रेंड टीवी में जो भी प्रॉब्लम फॉल्ट थी वो मैंने ठीक किया। तो इसीलिए हमें एक बार टीवी ऑन करके देख लेना चाहिए टीवी का प्रॉब्लम ठीक हुआ क्या नहीं। जो साउंड प्रॉब्लम थी वो ठीक हुआ क्या नहीं ये देखना है हमें। तो सबसे पहले टीवी का कनेक्शन करके टीवी ऑन करके देख लूँगा इसका क्या कंडीशन है। चलिए तो चलिए टीवी ऑन करके देख लेते हैं टीवी ठीक हुआ क्या नहीं। टीवी का जो साउंड प्रॉब्लम थी टीवी ऑन किया, आप देख सकते हैं टीवी का साउंड भी आ चुकी है। साउंड आया भी, आप देख सकते हैं साउंड वॉल्यूम 12 ने कमाने से 12 कमा हो रहा है।
थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।